गाइस एक ऐसी ट्रिक के बारे में आप लोगों को बताने वाला हूं जो ट्रिक को अप्लाई करने के बाद आप लोग वन टैप हेडशॉट बहुत ही आसानी से मार पाओगे, लिटरली बहुत ही आसानी से। राइस्टार से लेकर पागल M10 तक हर एक प्रो प्लेयर ये वाला ट्रिक को अप्लाई करता है। सो गाइस अब ये ट्रिक कौन सा है मैं आप लोगों को बताने वाला हूं, बट उससे आप लोग वीडियो को जरूर से लाइक कर देना, चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लेना। तो चलो पर मैं आप लोगों को ट्रिक बताता हूं। सो गाइस आप लोगों को कुछ नहीं करना, अपना कस्टम HUD में चले जाना है एंड ये जो लेफ्ट फायर बटन है ना, ये लेफ्ट फायर बटन को लेना है एंड ये जो राइट फायर बटन दिख रहा है ना, इसके नीचे लगा देना है। जैसे मैं लगा रहा हूं ऐसे आप लोग का इसके नीचे लगा देना है। इससे क्या होगा, आप लोग का जो एक्यूरेसी है ना काफी ज्यादा बढ़ जाएगा एंड इससे वन टैप हेडशॉट बहुत ही आसानी से लगता है। अभी जाके ट्राई करो।